बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिन मेरी बहनों को कुकिंग करना मुश्किल लगता है, खाना बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है और चूल्हे के आगे इस गर्मी में खड़े होना और ही ज़्यादा मुश्किल लगता है, उनके लिए मैं बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल सा तरीका लेकर आई हूँ। और ये इतना आसान और इतना ज़बरदस्त तरीका अगर आप एक दफ़ा बनाएंगे ना, सच में आप कहेंगे कि काश हमें पहले पता होता। काश मैं बना रही हूँ आलू कीमा, जो कि झटपट से जल्दी से बन के तैयार हो जाएगा। कोई आपको चूल्हे के आगे खड़ा होने की ज़रूरत नहीं है। मिनटों सेकंडों में ये आलू कीमे की रेसिपी बनेगी और इतनी ज़बरदस्त, इतनी टेस्टफुल बनेगी, जो भी खाएगा ना खाता ही रह जाएगा। तो चलिए जी रेसिपी को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने ले लेना है एक प्रेशर कुकर के अंदर मैंने डाल दिया था कुकिंग ऑयल तकरीबन 1.5 कप, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने इसके अंदर साबुत ज़ीरा ऐड किया है 1 टेबल स्पून। थोड़ा सा ज़ीरे को सौते करके तो फिर मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए हैं प्याज, ठीक है। प्याज मैंने 3 अदद ले लिए थे दरमियाने साइज़ के और इनको काट के मैंने डाल दिया। अब प्याज का हमने कलर नहीं निकालना, प्याज को जस्ट हमने लाइट सा ब्राउन करना है, ठीक है। हल्का सा सौते करना है। जैसे ही प्याज का लाइट सा कलर चेंज हो जाए तो आपने इसके अंदर ऐड कर देना है कीमा, ठीक है। जैसे कि मैंने भी इसके अंदर ऐड कर दिया है कीमा। झटपट से ये आलू कीमा रेसिपी बन के तैयार होगी। कोई इतना टाइम नहीं आपको लगेगा और कोई इतना टाइम आपको ना चूल्हे के आगे खड़ा होना नहीं पड़ेगा। जल्दी से ये रेसिपी बन के तैयार होगी। बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टफुल, बहुत ही ज़बरदस्त मज़ेदार ये रेसिपी बन के तैयार होगी। अब हमने कीमे को डाल दिया प्याज के अंदर, ठीक है। तो कीमे को भी अब हमने अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है, भून लेना है प्याज के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कीमे का कलर लाइट वाइट सा हो चुका है, ठीक है। और यानी कि कीमा हमारा अच्छी तरह से इसके अंदर फ्राई हो चुका है। अब उसके बाद इसके अंदर हमने ऐड कर देना है 1 टेबल स्पून भर के लहसुन और 1 टेबल स्पून भर के अदरक का पेस्ट। ये दोनों चीज़ें डाल के फिर से हमने कीमे की अच्छी से बुनाई करनी है, ताकि जो कीमे के अंदर कुर्बानी का गोश्त जो होता है उसके अंदर एक खुशबू होती है, एक स्मेल होती है, वो अच्छी तरह से ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो लहसुन और अदरक पे डाल के अच्छी तरह से हमने कीमे को फिर से भूनना है, ठीक है। इतना भूनना है कि जो कीमे का पानी है ना वो अच्छी तरह से ख़त्म हो जाए और कीमा हमारा अच्छी तरह से भुनने हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जी कीमे का पानी जो है वो अच्छी तरह से ख़त्म हो चुका है और कीमा हमारा ज़बरदस्त सा भुनने हो चुका है। अब हमने इसके अंदर ऐड कर देने हैं नमक मिर्च कुछ मसाले, ठीक है। 1 टेबल स्पून भर के मैं ऐड कर दूँगी नमक, ठीक है। 1 टेबल स्पून भर के ऐड कर देंगे लाल मिर्च पाउडर। 1 टीस्पून इसके अंदर जाएगी हल्दी पाउडर। 1 टीस्पून इसके अंदर कुटी हुई लाल मिर्च ऐड की है मैंने और 1 टेबल स्पून भर के ऐड कर दिया है ज़ीरा और खुश्क धनिया पाउडर। ये दोनों मिला के 1 टेबल स्पून भर के ऐड कर दिया है। मसाले डाल के आपने अच्छी तरह से फिर से मिक्स करने हैं और अच्छी तरह से भून लेने हैं। अभी आपने इसके अंदर कोई पानी नहीं ऐड करना, ठीक है। अच्छी तरह से बस मसालों को कीमे के साथ फ्राई करना है, भूनना है। अब बारी है इसके अंदर टमाटर और सब्ज़ मिर्चें ऐड करने की। यहाँ पे मैंने 3 अदद टमाटर ले ली थी और 3 से 4 अदद सब्ज़ मिर्चें ले ली। सब्ज़ मिर्चों को चॉप कर लेना है, टमाटर को बारीक स्लाइसिस में काट लेना है। आप चाहे तो मोटे मोटे भी टमाटर काट सकते हैं। टमाटर और सब्ज़ मिर्चें डाल के अब हमने अच्छी तरह से फिर से इसकी बुनाई करनी है। यकीन माने ये बहुत ही आसान सा तरीका है, बहुत ही सिंपल और शॉर्टकट तरीका है। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना तो एक तो झटपट से ये आलू कीमा बन के तैयार होगा, दूसरा कि इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आएगा, बहुत ही मज़ेदार सा आलू कीमा बन के तैयार होगा। अगर घर में मेहमान आ गए हैं, आपने जल्दी से खाना बनाना है तो इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करिएगा, इस तरीके को ज़रूर ट्राई करिएगा, झटपट से ये खाना बन के तैयार होगा। तो चलिए जी आपने देखा ना कि मैंने कीमे को अच्छी तरह से टमाटर और सब्ज़ मिर्चें डाल के अच्छी तरह से भुना है। उसके बाद फिर मैंने इसके अंदर आलू डाल दिए हैं, ठीक है। अब आलू को भी हमने कीमे के साथ अच्छी तरह से भूनना, बस इसकी हमने ना अच्छी तरह से बुनाई करनी है। जितनी हम कीमे की बुनाई करेंगे इतना ही टेस्ट आएगा, इतना ही जायका आएगा। अच्छी तरह से बुनाई करने के बाद अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ दही, ठीक है। तकरीबन 1/2 कप मैंने इसके अंदर दही ऐड किया है। दही डाल के आपने अच्छी तरह से मिक्स करना है, ठीक है, और अच्छी तरह से बुनाई करनी है। जिन मेरी बहनों के चूल्हे के आगे खड़ा होने से बीपी लो हो जाते हैं, वो कुकिंग नहीं कर सकती, वो इस तरीके से कुकिंग करें। बहुत ही शॉर्टकट तरीका है, बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका है। मैं भी जब भी कुकिंग करती हूँ ना तो मेरा बीपी लो हो जाता है, मेरे से भी चूल्हे के आगे खड़ा नहीं होने होता और इसलिए मैं शॉर्टकट तरीक़ों से ये खाने बनाती हूँ और शॉर्टकट तरीके मैं यूज़ करती हूँ और यही तरीके मैं आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ ताकि आप भी झटपट से जल्दी से मज़ेदार सी
सी रेसिपी बना सके, ठीक है, और घर वालों को खिला सके, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए जी अच्छी तरह से मैंने कीमे की बुनाई कर ली थी दही डाल के। जैसे ही ऑयल आ जाए, ठीक है, ऑयल सेपरेट हो जाए कीमे से, तो आपने तब इसके अंदर ऐड करना है पानी। अब पानी आपने यहाँ पे इतना ज़्यादा नहीं डालना, जस्ट 1 गिलास या 1 से 2 गिलास डालना है, ठीक है। 2 गिलास मैंने इसके अंदर पानी डाला था। पानी डाल के अब आपने प्रेशर को कवर कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे मेरा जो प्रेशर का ढक्कन है वो बंद नहीं हो रहा था, तो खैर थोड़ा सा टाइम लगा, फिर कवर हो गया। फिर ऊपर से इसकी सीटी लगानी है, तो हमने इसको तकरीबन 10 मिनट लगा देने हैं, ठीक है। 10 मिनट के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आलू कीमा हमारा बन के तैयार है। अभी इसके अंदर पानी है, ठीक है। पानी अब हमने इसका खुश कर देना है और इसको ना इस तरह पानी पानी नहीं रखना, ठीक है। आप ये ना कहिएगा कि ये किस तरह का बना है, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टफुल बनेगा। आपने इस तरीके से बनाना ज़रूर है, ठीक है। पानी को अच्छी तरह से खुश कर देना है। और जो मैंने आपको आलू नज़र आ रहे हैं, आलू कितने गाल चुके थे, मैंने क्या किया, इसके अंदर से 4 से 5 अदद आलू निकाले। आलू को आपने अच्छी तरह से मैश करना है, मैश करके आपने फिर दोबारा इसके अंदर डाल देना है। इतना ज़बरदस्त आलू कीमे का सालन बनेगा, यकीन करें बहुत टेस्टफुल बनता है, बहुत ही ज़बरदस्त मज़ेदार बनता है। एंड पे मैंने ऐड कर दिया था गरम मसाला, ठीक है, और साबुत सब्ज़ मिर्चें। अब धनिया ऐड करेंगे, धनिया ऐड करके शानदार सा हमारा आलू कीमा बन के तैयार हो चुका है। आप देख रहे हैं मेरे से बोलने नहीं हो रहा, क्योंकि मुझे भी गर्मी से मेरा बहुत बीपी लो हो रहा है और मेरे से कुकिंग नहीं हो रही, इसीलिए मैं 2 से 3 दिन हो चुके हैं मैं जो है रेसिपी शेयर नहीं कर रही। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे, पसंद आए, तो ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही लगे बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस करिएगा, ताकि आपको हर नई वीडियो को नोटिफिकेशन बार वक्त मिलता रहे। अपना और अपनी फैमिली का ढेरों ख्याल रखिएगा और ये तरीका ज़रूर अपनाइएगा, इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही शानदार बन के तैयार होगा। तो इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।